दोस्तों सत श्री अकाल। मैं मोगे तो डॉक्टर अमरीक सिंह कंडा। तुसी मेरे प्रोग्राम अक्सर रेडियो ते सुनते रहने हो जां सेहत संबंधी मेरे आर्टिकल्स जिहड़े हैगे आ वो अखबारां विच मैगजीनां विच पढ़दे रहने हो। मैं तुहाडे लई हर रोज़ कुछ ना कुछ नवां लैके हाज़र हुंदा वां। अज मैं तुहाडे लई एक स्पैशल आर्टिकल जिहड़ा हैगा वो लैके हाज़र हाँ। ये 25 जड़ियां बूटियां का काढ़ा है जिहड़ा सुक्की खंघ, बलगमी खंघ, छाती बोलती होवे, सिगरट पीने वाले दे फेफड़े रोगियों लिए वरदान है। काढ़ा सो साह क्रिया नूं ठीक करे, गले की जलन ते खराश नूं मिटावे। ये काढ़ा बलगम कईयां दे बलगम नहीं निकलती वो बाहर कढ़दा। यह काढ़ा उस अंदर जमी हुई बलगम नूं, चाहे आप कह दें कई भी दिमाग चो रेशा डिगदा जी, इस तरह दियाँ कोई प्रॉब्लम्स नहीं हैगियां। चाहे ड्राई खंघ है, चाहे वूपिंग खंघ, वूपिंग कुकरी जिन्हें आप गले या छाती बोलती होंगी है। सो उहदे लई एक ये तुसीं फार्मूला नोट कर लो आपदे कोले, तुसीं आप भी बना सकते हो। ये बड़ा सिंपल आ, थोड़ा जिहा समान इकट्ठा करना औखा है, बट यह है भी मेरा काम है दसना, वो मैं करी जाना। सो एक अडूसा 400 मिलीग्राम है, बहेड़ा 250 मिलीग्राम है, यष्टु मधु है वो तो 100 मिलीग्राम है, भरंगी है 100 मिलीग्राम है, हंसराज है 100 मिलीग्राम है, सुरनगुंडी है 100 मिलीग्राम है, देवदार है 100 मिलीग्राम है। सो चित्रक है जी अंदरों आपां खुश कर दी अंदरों, ये बहुत वधिया चीज़ है। सो यदी भी ये 25 मिलीग्राम है, काला नमक 25 मिलीग्राम है, लौंग 10 मिलीग्राम है, सुहागा 10 मिलीग्राम है, कपूर 10 मिलीग्राम है, तो तुलसी है जी वो तकरीबन तुसीं 200 मिलीग्राम ले लो। तो सुंड है 100 मिलीग्राम है, जायफल है 100 मिलीग्राम है, मुनक्का 100 मिलीग्राम है, हरड़ 100 मिलीग्राम है, पुदीना 100 मिलीग्राम है, काली मिर्च है ये 25 मिलीग्राम है, तेज पत्ता है जिहड़े तेज पत्ते आप आम मिल जाते हैं। सो ये भी 25 मिलीग्राम है, सेंधा नमक 25 मिलीग्राम है, मगा हुंदियां ने उन्होंने पिपली कहते हैं हिंदी च, तो वह भी तुसीं 10 मिलीग्राम है, जायफल 10 मिलीग्राम है, लुबान जी होंगी है आम पूजा पाठ च वरती जाती है। सो ये भी 10 मिलीग्राम है, पिपरामिंट है वो 10 मिलीग्राम है। सो ये नाल ये सारिया चीज़ों लैके तुसीं तकरीबन मन के चलो भी 2 लीटर पानी ले लेना, तो इन्हां चीज़ों उबालना और इन्हों उदों तक उबालना जो तक जो पानी है वो तकरीबन मन के चलो भी 500 ग्राम रह जाए, क्योंकि 2 किलो पानी च चौथा हिस्सा जो रह जाए उस काढ़े नूं तुसीं वरत सकते हो। सो ये बहुत मतलब बहुत वधिया फार्मूलेशन है, ग्रंथां चों लई है। सो मैं चाहुंदा हुंदा भी जिन्नी सानू नॉलेज आ वो सारे आम लोगों हो जाए। हुण सोशल मीडिया जमाना तो तुसीं इस चीज़ नूं आप बनाओ और तंदुरुस्त रहो, खुश रहो। ये चीज़ों नूं वध तो वध तुसीं शेयर कराया करो, क्योंकि किसी का भला हो जाए उस आपां नूं कोई अपना भी उस भला है। सो मैं वध तो वध तां तुहानूं अक्सर कहना ना, मैं एक पेज भी बनाया तुहाडे लई फेसबुक ते डॉक्टर अमरीक सिंह कंडे नां हेठ पेज बनया होया, तो उत्थों भी नुस्खे ला सकते हो ये जिहड़े मैं तुहानूं बोल के दसदा। सो बाकी दोस्तों कोई पता नहीं किसी का कदों कि फूक निकल जानी है। सो ये कर भला हो भला, अंत भले दा भला, तंदुरुस्त रहो, खुश रहो। सारिआं नूं सत श्री अकाल।